الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فقال تبارك وتعالى أيضا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک عبادت ہماری اور آپ کی ریاضت اور بندگی صرف اور صرف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کے لیے قرآن و سنت کی تعلیمات کا عملی نمونہ بنا کر اور جو دین قرآن و سنت میں لکھا ہوا نظر آتا ہے اس کی عملی تصویر اور عملی شکل بنا کر ہمارے اور آپ کے لیے قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کے لیے نمونہ بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجا ہے حاضرین گرامی ہم مسلمانوں کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ دنیا میں ہزار پریشانیوں کے باوجود طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کرنے کے باوجود دنیا کے مختلف علاقوں میں مختلف حوالوں سے ستائے جانے یا ظلم کیے جانے کے باوجود
हम और आप इस वक्त दुनिया के सबसे अच्छे दीन, सबसे सच्चे दीन, बल्कि अकेले सच्चे और अच्छे दीन के पैरोकार हैं। अल्लाह का यह कितना बड़ा करम है जो मुझको और आपको हासिल है, हम पर है, कि जो दीन अल्लाह तबारक व तआला का पसंदीदा दीन है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, मैंने तुम्हारे लिए इस्लाम को दीन के तौर पे पसंद किया है, वो दीन अल्लाह ताला ने मुझको और आपको अता फरमाया है। हम बड़े खुशकिस्मत लोग हैं, हमारे पास महरूमियां हैं, आज शायद ताकत का जो झुकाव है वो हमारी तरफ नहीं, यह हो सकता है दुनिया हमारे ताल्लुक से अलग अलग किस्म के मनफी ख्यालात की हामिल हो। आज दुनिया में तरह तरह के मसाइल हमारे सामने हैं, लेकिन इस सब के बावजूद एक बड़ी सच्चाई है कि हम तो हम हैं, मुसलमान हैं, गैर मुस्लिम भी अगर इंसाफ के साथ बात करे तो वो ये मानने पे मजबूर है कि जिस कदर अच्छा, जिस कदर सच्चा और जिस कदर ज्यादा महफूज दीन तुम लोगों के पास है, अल्लाह ने किसी और को नहीं दिया है इस वक्त इस दुनिया के अंदर। यह हमारी सआदत है, यह हमारी खुशकिस्मती है, यह हमारी और आपके ऊपर अल्लाह ताला का बहुत बड़ा करम है कि उस दीन से अल्लाह ताला ने हमें जोड़ कर रखा है जो दुनिया में भी कामयाबी का और आखिरत में कामयाबी का अल्लाह ताला का पसंदीदा रास्ता है। हाजीने गिरामी, एक अच्छा दीन हम और आपको अल्लाह ताला ने दिया है। क्यों दिया है? क्या सिर्फ इसलिए कि हम और आप ये सोचकर खुश होते रहें कि बड़ा ही प्यारा दीन, दुनिया का सबसे अच्छा दीन, दुनिया का सबसे सच्चा दीन हमारे पास है, या फिर अल्लाह तबारक व तआला ये दीन देने के बाद हमसे कुछ चाहता है? अल्लाह के लिए नहीं, अल्लाह ताला बेनियाज है, लेकिन अल्लाह ताला चाहता है कि हम उसकी बंदगी के जज्बे में इस दीन की अमली तस्वीर बन जाएं। ये दीन जिस कदर ज्यादा अच्छा है, हमारी और आपकी शख्सियत, हमारी और आपकी पर्सनैलिटी उसी कदर ज्यादा अच्छी हो जाए। हम चैलेंज के साथ आज दुनिया के सामने कहते हैं कि हमारे दीन में ये अच्छाई है, फुला अच्छाई है, हमारे पास इतनी खूबियां हैं कि दूसरे किसी दीन के अंदर नहीं है। अल्लाह ताला ये देखना चाहता है कि हम अपने बारे में भी कह सकें कि देखो सारी दुनिया वालों, हम जैसे अखलाक वाला कोई नहीं है, हम जैसे सुलूक वाला कोई नहीं है, हम जैसे अच्छे ख्यालात वाला कोई नहीं है, हम जैसे अच्छे मामूलात जिंदगी वाला कोई नहीं, और दुनिया वालों के साथ, हद तो ये कि जानवरों के साथ भी मुआमला करने की बात आए, हमसे ज्यादा अच्छा सुलूक कोई किसी के साथ नहीं करता। ये अल्लाह ताला हम और आपसे देखना चाहता है। कुरान मजीद की जो आयत खुदबे मसनूना के बाद मैंने आप हजरात के सामने पढ़ी, उस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने यही बात तो बयान फरमाई, कहा वमन अहसनु कौलन मिम्मन दआ इलल्लाह, उस आदमी से ज्यादा अच्छी बात किसकी हो सकती है जो अल्लाह ताला की तरफ दुनिया वालों को बुलाए, जो अल्लाह की तरफ बुलाए, वअमिला सालिहा, और अमल सालिह करे, नेक अमल करे, अच्छाइयां करे, وقال انني من المسلمين, और नमूने के तौर पर कह देखो मैं मुसलमान हूं, मैं फरमा बरदार हूं, जो दीन तुम्हें दे रहा हूं, जिस दीन की तरफ तुम्हें बुला रहा हूं, उस दीन की तस्वीर देखना है, प्रैक्टिकल शक्ल देखना है, तो देखो ये मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूं। भाइयों एक बात याद रखना, गुफ्तार की यानी जबान की बात चाहे कितनी पुरतासीर क्यों ना हो, किरदार की जो दावत होती है, हमारे और आपके अमल से जो पैगाम जाता है, उस पैगाम की कोई और बराबरी करने वाला पैगाम नहीं हो सकता है। हम लाख कहें कि हम दुनिया के सबसे अच्छे, लेकिन मेरा और आपका किरदार गवाही ना दे, दुनिया वाले नहीं मानेंगे कि हम और आप अच्छे, बल्कि दुनिया वाले तो हमारे किरदार को देखकर उस अच्छे पैगाम को भी गलत कहेंगे। ये इतनी बड़ी सच्चाई है जो दुनिया के अंदर जानी मानी है, सुनी सुनाई है, देखी दिखाई है, आजमाई हुई है, सारे लोग इस हकीकत से वाकिफ हैं। आप ये बात याद रखो, इस्लाम हम और आपको यही बतलाता है कि देखो तुम्हारा अपना ईमान, तुम्हारा अपना इस्लाम, तुम्हारा अपना दीन जिस कदर ज्यादा प्यारा है, तुम्हारा अपना किरदार भी उसी कदर ज्यादा मिसाली होना चाहिए। हाजीन गिरामी, हमारे अकीदे का असर हमारी इबादतों में नजर आना चाहिए, हमारे अकीदे का असर हमारे अखलाक और आदात में नजर आना चाहिए,
हमारे अकीदे का असर, हमारे और आपके मामूलात जिंदगी, सुबह से शाम तक की जो हमारी मसरूफियात हैं उसमें नजर आना चाहिए, और हमारे और आपके ईमान और अकीदे का असर हम जो लोगों के साथ मामला करते हैं, हम जो जानवरों के साथ, अपने माहौल और बस्ती में अपने पेड़ पौधों के साथ जो सुलूक जो रवैया रखते हैं, उसमें इस्लाम, हमारा ईमान अकीदा नजर आना चाहिए। हकीकी इस्लाम ये है, अल्लाह ताला का लाया हुआ दीन यही है। देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हम और आपको यह बात सिखाती है। मैं आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से किसी ने पूछा, कैफ कान खुलुकु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कैसे थे, आपका सलूक कैसा था, आपके मामलात कैसे थे। मैं आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने बड़ी सादा सी जबान में कहा, कान खुलुकुल कुरान, जो कुरान में पढ़ते हो वही अल्लाह के नबी का किरदार था। कान खुलुकुल कुरान, जो अखलाक कुरान में देखते हो वही अखलाक अल्लाह के नबी की जिंदगी में थे। यानी जो अच्छी अच्छी बातें, मीठी मीठी बातें पढ़ने की हैं, सुनने की हैं, सुनाने की हैं, वो उससे कहीं ज्यादा किरदार में आने की हैं। और नबी का किरदार ये था कि जो उनकी जबान पे था वो उनके अपने किरदार में था, जो उनके अपने तालीमात में था वही उनके अपने मामूलात में था, उनकी अपनी जिंदगी में था। और हम उस नबी के उम्मती हैं तो हमें भी उनके नक्शे कदम पर चलना चाहिए, हमें भी उनके नक्शे कदम पर चलना चाहिए। भाइयों याद रखो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी प्यारी मिसाल पेश की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किरदार पेश किया, ऐसा मामला पेश किया, लोगों के साथ जब मामला करते, लोगों के साथ जब सलूक करते, लोगों को आपकी दावत से इख्तिलाफ था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम पर एतराज था, आप जो तौहीद का पैगाम देते थे उससे नाराज थे, आपकी जान लेने पर आमदा थे, लेकिन आपको पता है अपनी अमानतें लाकर अल्लाह के नबी के पास ही महफूज रखा करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके जा रहे हैं, जान बचाकर जा रहे हैं, वो जो दुश्मन जान के दर पे हैं उनसे जान बचाकर मदीना की तरफ हिजरत करके जा रहे हैं, लेकिन हजरत अली को अपने पीछे जिम्मेदार बनाकर जा रहे हैं कि देखो मेरे चले जाने के बाद मक्का के फुला आदमी का फुला माल मेरे पास रखा है, फुला आदमी की फुला अमानत मेरे पास रखी है, मेरे चले जाने के बाद ये अमानतें उनके पास लौटा दो। सुभान अल्लाह। भाइयों दो पैगाम इस वाकये के अंदर आपको मिलते हैं। एक तो यह है कि नबी अलैहिस्सलाम का किरदार यह है कि जिसने आपकी जान लेने की कोशिश की आपने उसके साथ भी बददियानती नहीं की, आपने उसके साथ भी गलत मामला नहीं किया, आपने उसके साथ भी गलत मामला नहीं किया जो आपका जानी दुश्मन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी अमानतों की फिक्र में, वो आपकी जान लेने के दर पे हैं, नबी का ये किरदार है। और दूसरी तरफ इस वाकये में यह भी सबक मिलता है, दुश्मन को दुश्मनी थी, नाराजगी थी आपकी दावत से, आपके पैगाम से, आपकी तालीमात से, उसे इख्तिलाफ था, वो नाराज था, गुस्से में था, लेकिन फिर भी उसे मालूम था कि इससे ज्यादा बाकिरदार इंसान हमारे समाज के अंदर नहीं है, इससे ज्यादा बेहतर मामला और सलूक करने वाला इंसान हमारे समाज में नहीं, इसलिए अपनी अमानतें लाके नबी अलैहिस्सलाम के पास रखा करते थे। भाइयों आज हम और आपको इस नाहिए से अपना मुहासबा करने की जरूरत है, क्या हमारा किरदार हमारी दावत की तर्जुमानी करता है, क्या हम इस्लाम के नाम लेवा लोगों का यह किरदार इस मुल्क के गैर मुस्लिम के सामने यह पैगाम देता है कि तुम सारी दुनिया से डर सकते हो, मुझसे डरने की जरूरत नहीं, जान हो, माल हो, इज्जत आबरू हो, तुम्हारे अपने राज हो, तुम्हारी अपनी कोई भी कीमती चीज हो, एक मुसलमान के हवाले कर दो तो तुम मुतमईन हो जाओ कि मुसलमान से तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। क्या आज का गैर मुस्लिम हम और आपको इसी नजर से देखता है, जिस नजर से मक्का का मुशरिक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता था कि ये हमारे माबूदों को गलत करार देता है, ये हमारे माबूदों को शिर्क करार देता है, सब कुछ है, लेकिन इससे ज्यादा बाकिरदार इंसान हमारे मुआशरे में नहीं, इसलिए आपस में एक दूसरे पर एतमाद कम था, नबी पे ज्यादा एतमाद था। क्या आज मुसलमान के किरदार को देखकर कोई गैर मुस्लिम उस किस्म की गवाही दे सकता है? भाइयों किताब सुन्नत की तालीमात के हम और आप अलमबरदार, हम कहते हैं कि कुरान और सुन्नत की तालीमात हम लोगों के सामने पेश कर रहे हैं, जरा अपने दिल पे हाथ रखकर बताओ क्या मेरा और आपका किरदार किताब और सुन्नत की तालीमात वाला है? क्या हम और आप लोगों के साथ मुआमलात कर दें, लोगों के साथ सलूक कर दें, अपनी जबान से लेकर अपने रोजमर्रा के मामूलात से लेकर अपने माली लेन देन से लेकर अपने जो भी मामलात होते हैं समाज मुआशरे के सारे मसाइल, क्या हमारा किरदार हमारे मुआमलात इस्लामी तालीमात की रोशनी में?
अगर नहीं है तो फिर क्या यह कोई मुहासबा करने की बात नहीं, अपनी सलाह करने की बात नहीं? या फिर यह कि मुझे डरने की क्या जरूरत है, मैं अकेला नहीं हूं, इस हमाम में सब नंगे हैं, वो भी गलत करता है, मैं भी गलत करता हूं, क्या सब गलत करेंगे तो गलती सही हो जाएगी? वो धोखा करे तो आप भी धोखा करेंगे, वो झूठ बोले तो आप भी झूठ बोलेंगे, वो आपके साथ बदअहदी करे, वादा खिलाफी करे, आप भी उसके साथ बदअहदी करेंगे, वो आपके साथ खैरख्वाही ना करे तो आप भी उसके साथ खैरख्वाही नहीं करेंगे। इस्लाम ने ये तो किरदार हम और आपको नहीं दिया, ये मुआमलात तो इस्लाम ने हम और आपको नहीं सिखाए। इसी आयत में, जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी, आइंदा अल्लाह ने कहा वला तस्तविल हसनतु वला सय्या इदफा बिल्लती ही अहसन फइदा अल्लजी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलीयुन हमीम। अल्लाह ने कहा कि देखो, अच्छाई और बुराई दोनों बराबर नहीं हो सकते। इदफा बिल्लती ही अहसन, वह बुरा करे तुम भला करो, बराबरी नहीं, वह बुरा करे तुम भला करो, होगा क्या, तुम्हारी भलाई उस बुराई को बदल देगी, उस इंसान को बदल देगी, और कल जो आपका बुरा चाहने वाला था आज आपका भला चाहने वाला हो जाएगा। यह एक मुसलमान का किरदार है, यह वो आईना है जिसमें मुझको और आपको अपनी शक्ल देखनी और देखना है कि हम और आप क्या वाकई मानों में कुरान की जो पाकीज़ा तालीमात हैं, इस्लाम की जो अच्छी तालीमात हैं, उन तालीमात की रोशनी में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। मैं आपको बताऊं, इस मुल्क के अंदर इस्लाम पहले पहल कहां से दाखिल हुआ, हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम सबसे पहले कहां से दाखिल हुआ? मालाबार का इलाका, केरला का जो इलाका है, उस तरफ से इस्लाम की आमद इस मुल्क के अंदर हुई। मुअर्रिखीन के मुताबिक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहयात थे, उसी जमाने में इस्लाम इस मुल्क हिंदुस्तान के अंदर दाखिल हो गया। आपको पता है इस्लाम कैसे आया था? अरब और हिंदुस्तान की तिजारत बहुत पुरानी है। अरब के लोग हिंदुस्तान आते थे और यहां से गरम मसाले की जो चीजें होती, काली मिर्च वगैरह, वो सारी चीजें लेकर अरब के इलाके में बेचा करते थे और अरब की चीजें लाकर यहां बेचा करते थे। अरब के ताजिर, उस जमाने जाहिलियत के ताजिर, मफाद परस्त ताजिर, दुनियादार ताजिर, जाहिलियत से भरे हुए ताजिर, लोगों के साथ मुआमला करते, इस हिंदुस्तान की आबादी के साथ धोखा भी होता, झूठ भी होता, दो नंबर भी होते, सब कुछ होता था। लेकिन यहां के हिंदुस्तानियों ने देखा कि कुछ ताजिर आए, अचानक उनके मामलात बदल गए, अचानक उनका सलूक बदल गया है, वो जो झूठ बोलते थे आज सच्चे हैं, वो जो अपने नफे की बात करते थे आज सामने वाले की खैरख्वाही कर रहे हैं, वो जो अपने लिए जीने की बात करते थे आज सामने वालों के साथ भी अच्छा सलूक कर रहे हैं। तो इन लोगों ने पूछा कि भाई इतनी बड़ी तब्दीली कोई एक दिन में तो बदल नहीं सकता, इतने साल साल की तुम्हारी पहचान शनाख्त अचानक तो नहीं बदल सकती, आखिर हो क्या गया, क्या हुआ ऐसा कि तुम्हारी जिंदगी बदल गई, तुम्हारी हालत बदल गई, तुम्हारे मामूलात बदल गए और तुम्हारे मुआमलात बदल गए हैं? उन लोगों ने बताया कि तुम्हारा यह कहना सच है कि हम पहले वैसे थे और आज अगर कोई तब्दीली देख रहे हो तो उसकी वजह यह है कि एक नए नबी आए हैं, उस नबी यानी प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद उस ईमान का असर यह है कि हमारा किरदार बदल गया है। मेरे भाइयों, इसी किरदार ने इस हिंदुस्तान के लोगों को ईमान की दौलत से पहले पहल मालामाल किया था। यह हमारे और आपके आबा व अजदाद की तारीख, इस्लाम की दौलत जो हम और आज तक पहुंची है, हमारे और आपके अच्छे जो सलफ़े सालिहीन गुजरे, सहाबा का किरदार था, ताबीईन का किरदार था, उनके अच्छे किरदार को देखकर इस मुल्क की आबादी ने इस्लाम कबूल किया था। आज आप मैं और आप बताएं कि हमारा और आपका किरदार यहां की आबादी के साथ, यहां के लोगों के साथ ऐसा है कि हमारे किरदार को देख के लोग इस्लाम फौरन कबूल कर लें? मैं आपको बताना चाहता हूं, ज्यादा दिन नहीं गुजरे, हमने अपने आबा व अजदाद में सुना है, किताबों में पढ़ा है हमने कि अभी माजी करीब तक यह सूरत हाल थी कि ये यहां इस मुल्क का गैर मुस्लिम मुसलमान को देखता था तो इज्जत की नजर से ही देखता था, मुसलमान के साथ मामला करते हुए हिसाब किताब अपने पास नहीं रखता था, मुसलमान के पास रखता था, कहता था मुझे भरोसा है आपके पास कोई कमी बेशी नहीं होगी, आप ही रखिए हिसाब। मुसलमान के घर अपनी बहू बेटियों को छोड़कर जाता था कि मुझे इत्मीनान है आपके घर रहेगी, मेरी इज्जत आबरू बचे रहेगी। इस मुल्क के अंदर यह सब कुछ होता था, इसी मुल्क के अंदर यही सब कुछ होता था। और आज हमारा मामला क्या है? मैंने याद है, मैंने इसी मिंबर से आपके सामने एक मरतबा यह बात सुनाई थी, बाहर की बातें तो है ही, अपने शहर की भी बात, एक मुसलमान को एक गैर मुस्लिम आपकी बस्ती का कहता है कि तेरा बाप बहुत अच्छा आदमी है,
उसे मुसलमानों में नहीं होना चाहिए था। क्यों? इसलिए कि मामलात करने वाला जो तेरा बाप है, तेरे बाप के मामलात मुसलमानों जैसे खराब नहीं, अच्छे मामला करने वाला, इसलिए उसे मुसलमानों में नहीं होना चाहिए था। यह हमारी तस्वीर है, इसे तस्लीम करो, इसे मानो कि हमारे मामलात इतने खराब हैं, हमारा सुलूक यहां की आबादी के साथ, क्या यह सच्चाई नहीं? आप तिजारत करने वाले लोग हैं, आप लोग सुबह शाम मामलात करने वाले लोग हैं, आप अपने आप के बारे में बताओ, एक गैर मुस्लिम से मामला करके आज आप ज्यादा मुतमईन हैं या किसी मुसलमान के साथ मामला करके आप ज्यादा इत्मीनान महसूस करते हैं? आप बताओ। ये बातें हमने आपसे सुनी हुई मिलती हैं, यह आपका समाज हमें बताता है, यह आपके अपने रोज के मामूलात हमें बताते हैं कि समाज में क्या हो रहा है। आज माफ कीजिए, गैर तो गैर है, मुसलमान को मुसलमान के साथ मामला करने में इत्मीनान नहीं है, उसे मालूम है कि वादा करेगा तो मुखालफत करेगा, वक्त लेगा, वक्त पर अपनी बात नहीं रखेगा, उसे पता है कि सामने वाला मेरे साथ वादा कर रहा है लेकिन यह वादा नहीं निभाएगा, उसे पता है कि सामने वाले के पास अमानत रखूंगा वो अमानत नहीं रहेगी, खयानत होने का इम्कान है। आज मुसलमान को मुसलमान के बारे में यह पता है, इसीलिए आप देखो माल अल्लाह ताला की दी हुई एक नेमत है, किसी को अल्लाह ने ज्यादा दिया, किसी को कम दिया, और मुआमला करने के कई तरीके अल्लाह ताला ने रखे हैं, कर्ज भी दे सकता है, यह आदमी तिजारत में नफा के लिए शराकतदारी पार्टनरशिप भी कर सकता है, या आदमी कई रास्तों से एक दूसरे के माल से फायदा उठा सकता है। आज माल कम नहीं हमारे अंदर लेकिन मसाइल ज्यादा है, क्यों? उस माल के इस्तेमाल करने के जो जायज और सही तरीके थे उन तरीकों में इतनी गलतियां हमने की कि अब आदमी सोचता है जो माल मेरे पास है वो मेरे पास रहे तो ही महफूज है, खामखा किसी को देकर मैं क्यों परेशान हो जाऊं। किसने बिगाड़े ये मामला? बाहर से तो कोई नहीं आया था, वो कौन है? वही अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान का तो मसला है, वही खालिद हामिद की ही तो बात है, मेरी और आप ही की तो बात है। मैं अगर आज आपसे पैसा लेकर वादे के मुताबिक न लौटाऊं, दिल पे हाथ रख के बताओ अगली बार आपका मन तैयार होगा मुझे पैसा देने के लिए? क्यों हो रहा है ये सब? इसलिए कि हमने अपने मुआमलात बदल दिए। भाइयों याद रखो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह निफाक की अलामत बताई है, यह निफाक की अलामत बताई है। अल्लाह के नबी ने फरमाया जब बात करे तो झूठ बोले, जब बात करे तो झूठ बोले। आज हमारी जबानों में झूठ कितना है, हमारे मामलात में झूठ कितना है, हम और आप अच्छी तरह से जानते हैं। यह मोमिन की नहीं मुनाफिक की निशानी है कि जब बात करे तो झूठ बोले। वह तुमीना खान, जब उसके पास कोई चीज बतौर अमानत के रखी जाए तो उस अमानत में खयानत करे, कोई भी चीज अमानत के तौर पर उसके पास रखी जाए उसमें खयानत करे, ये मुनाफिक की निशानी, ये मोमिन का किरदार नहीं। 19-20 कर दे, कमी बेशी कर दे, आगे पीछे कर दे, एक दिखाए एक करे, एक बताए एक करे, ये अमानत में खयानत के रास्ते हैं, ये मोमिनों का तरीका नहीं, मुनाफिक की निशानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वइदा आहद गदर, मुनाफिक की यह भी निशानी है कि जब मुआहदा करता है, किसी के साथ मुआहदा करता है, कुछ अग्रीमेंट करता है, उस अग्रीमेंट की पाबंदी नहीं करता है। जो अग्रीमेंट होता है, जो मुआहदा होता है, उस मुआहदे की पाबंदी नहीं करता है, यह मुनाफिक की निशानी है, यह मोमिनों वाला किरदार नहीं। आप किसी के साथ भी अग्रीमेंट कागज पर हो जरूरी नहीं, बॉन्ड पेपर पर लिख के दे जरूरी नहीं, आपकी जबान है, एक लफ्ज वादा करने से पहले हजार बार सोच लो और एक बार जबान से निकल गई आखिरी वक्त तक उसे निभाने की कोशिश करो कि मोमिन का यह शेवा होता है, उसे अपनी जबान की कदर और कीमत मालूम है, उसे मालूम है कि मेरी जबान का जाना दरअसल मेरे ईमान और मेरे इस्लाम की पहचान का जाना है। यह निफाक की अलामत बन जाएगी कि मैं मुआहदा करूं और उसके खिलाफ वर्जी करूं। और एक बात अल्लाह के नबी ने चौथी बात कही वह ईदा खासमा फजर, जब लोगों के साथ झगड़ा करे तो गाली गलोच करे। झगड़ा नाराजगी किसी भी मसले पे हो सकती है लेकिन हमारे समाज का ये तुर्रा ये पहचान है कि जो आदमी जितनी बड़ी गाली दे वो उतना बड़ा जोरावर है, इस्लाम कहता है वो उतना बड़ा मुनाफिक है। वहीदा खासम फजर, जब झगड़ा हो गाली दे, गाली देना मुनाफिक की अलामत है। और हमारे समाज की अलामत यह है कि जब गुस्सा हो दो चार गालियां सुना दे आदमी बड़ा है, और बड़ी गाली दे और बड़ा है, और जो समाज की सबसे बड़ी गाली दे वो समाज का सबसे ज्यादा जोरावर इंसान। इस्लाम कहता है तुम्हारे ईमान की कमजोरी है, ये तुम्हारे अपने ईमान का खलल है। इस्लामी शरीयत मुझको और आपको ये बताती है भाइयों अपने किरदार को सुधारो,
अपने मामलात को सुधारो और याद रखो इस्लामी शरीयत मुझको और आपको सिखलाती बतलाती है कि हम वो लोग हैं जो इस्लाम के नाम लेवा ही नहीं, इस्लाम की अमली तस्वीर हैं और लोग हमारे किरदार को देखकर हमारी दावत को कबूल या रद्द करते हैं। आज इस बस्ती के अंदर आप बात करें या इस बस्ती से बाहर आप बात करें, कहीं भी आप बात करें, हम किताब व सुन्नत की दावत के अलमबरदार हैं, हम किताब व सुन्नत की दावत का पैगाम पहुंचाने की बात करते हैं। भाइयों, अगर मेरे और आपके किसी मामले से किताब व सुन्नत की दावत बदनाम हो तो हम कितने बड़े मुजरिम हैं। मेरे और आपकी बदसलूकी, मेरी और आपकी नाइंसाफी, मेरी और आपकी हक तलफी, मेरी और आपकी ज़ियादती, मेरी और आपकी जबरदस्ती, मेरा और आपका जोर इस्तेमाल करना, मेरा और आपका किसी भी इंसान को किसी भी तरह से तकलीफ देना, अगर मेरी वजह से मेरी वो दावत किताब व सुन्नत की बदनाम हो तो बताओ हम कितनी बड़ी बड़ी गलती कर रहे हैं। हम अक्सर ये सोचते हैं ये मेरा जाती मामला है, और अक्सर ये सोचते हैं एक अकेला मैं ही गलत नहीं हूं, हम अक्सर ये सोचते हैं कि दुनिया ऐसे ही चलती है। भाइयों, इस्लाम कहता है मुसलमान ऐसे नहीं चलता है, मुसलमान ऐसा नहीं चलता है, मुसलमान हमेशा चेक करता रहता है, अपने आप का मुहासबा करता रहता है। आज ये झूठ बोल गया, तौबा करता है, अगली बार न करने का अज्म करता है। आज फुलां को तकलीफ दे दी, वो आगे बढ़ के मुआफी तलाफी कर लेता है, अगली बार से अपने मामले को सुधार लेता है, संवार लेता है। याद रखो, दुनिया में एक बहुत बड़ा धोखा क्या है पता है आपको? दो, एक धोखा यह है, दुनिया वालों को पता नहीं है मैं जो कर रहा हूं वो पता नहीं है, या फिर यह पता चल जाए तो मेरा कौन क्या बिगाड़ लेगा। याद रखो, दुनिया वालों को पता नहीं लेकिन उस रब्बे जुल जलाल को पता है जो तुम्हारे मामला देख रहा है, और दुनिया वाले तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ेंगे लेकिन तुम अपने हाथों खुद अपना दीनों ईमान बिगाड़ रहे हो। यह सोचना कि दुनिया वालों को पता नहीं और पता चल भी गया तो कोई मेरा क्या बिगाड़ेगा, यह मोमिनों वाली सोच नहीं। मोमिन ये सोचता है किसी और को पता चले ना चले मेरा तो बिगड़ रहा है, मेरा ईमान घट रहा है, मेरा ईमान जा रहा है, मैं दिन ब दिन दीन के मामले में कमजोर होता जा रहा हूं, और क्या पता यही बदामालियां कभी अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह नाराज होकर कहीं अल्लाह ताला ईमान हमसे छीन ले तो क्या होगा हमारा, कहीं अल्लाह ताला हमसे नाराज हो गया और हमारी बदामालियों से अल्लाह नाराज होकर हमारे और आपकी जिंदगी से ईमान निकाल ले तो फिर बताओ बचेगा क्या इस दुनिया में जीकर हमारे पास। आप क्या समझते हैं ईमान आपकी मेरी मेहनत से मेरे और आपके पास है? आज दौलत जो कुछ हमारे पास ईमान की दौलत है, यह दौलत हमारी मेहनत की वजह से है या हमारी और आपकी तालीम और तरबियत की वजह से है? ये सारे असबाब हैं, इन असबाब के बाद आखिरी फैसला तो अल्लाह ताला ही को करना होता है कि कौन ईमान की हालत में मरेगा, कौन कुफर की हालत में मरेगा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसा भी होता है कि एक बंदा सारी जिंदगी नेकियों में गुजारता है, नेकियां करते करते उस मुकाम पर पहुंच जाता है कि उसके और जन्नत के दरमियान एक बालिश बराबर सिर्फ जगह बाकी रह जाती है, यानी जन्नत के और उसके दरमियान फासिला एक बालिश का रहता है, कि फिर अल्लाह की तरफ से ऐसा कोई फैसला आता है, वो ऐसी कोई गलती करता है, ऐसा कोई अमल कि जन्नत में जाने के बजाय जहन्नमी बना दिया जाता है। और ऐसा भी होता है कि एक बंदा गलतियां कर रहा है, तौबा कर रहा है, गलतियां कर रहा है, तौबा कर रहा है, या गलतियां करते करते उस मुकाम पे पहुंच गया है कि जहन्नम और उसके दरमियान सिर्फ एक बालिश का मुकाम बाकी रह गया है, फिर वो अल्लाह ताला का बंदा ऐसा कुछ अमल करता है अल्लाह की तौफीक से, ऐसी कोई तौबा, ऐसी कोई नेकी, ऐसी कोई अच्छाई करता है, वो जो जहन्नम में जाने वाला था जन्नती बना दिया जाता है। दो मिसालें आपके सामने, नेकियों के भरम में जीते जीते आखिरी लम्हे में ठोकर खा के जहन्नमी बचन पन्ने से तो अच्छा है, अब तक की जिंदगी की बुराइयों को देखकर, मामलात की खराबी को देखकर तौबा करो और कहो कि अल्लाह अगर अब भी मौत दे दे तो सारे गुनाहों से माफी दे के हमें मौत दे, इसकी कोशिश करो। मेरे भाइयों, मैं जो पैगाम आप हजरात को देना चाहता हूं वो ये कि देखो, ये हमारा दीन है और इस्लाम हम और आपसे ये कहता है कि हमारे मुआमलात का असर हमारी और हमारे ईमान अकीदे का असर हमारे और आपके मुआमलात में नजर आना चाहिए। इस्लाम ये बताता है कि मुसलमान जो होता है, एक मुसलमान वो सबका खैरखा होता है, सबका खैरखा होता है, सबका भला चाहने वाला होता है। कैसे भला चाहने वाला होता है? अपने फायदे से ऊपर उठकर दूसरों का भला चाहने वाला। आज हमारे समाज में एक सोच यह भी, मैं सबका भला चाहूंगा लेकिन मेरे फायदे के बाद, सबका भला चाहूंगा मेरे मफाद के बाद, सबका भला करूंगा मेरे अपनी सारी चीजें महफूज करने के बाद,
इस्लाम ये कहता है मुसलमान वो होता है वो अपने बराबर मुसलमान का भला सोचता है, बाद नहीं साथ की बात करता है, वो सबकी भलाई की बात करता है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, इस्लाम कबूल कर रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आदत थी इस्लाम कबूल करते वक्त हाथ पर बयात लेते थे, इकरार लेते थे, कहते थे कि इकरार करो तौहीद की, रिसालत की, आखिरत की, या सम उतात की, फरमा बरदारी की। हजरत जाबिर सल्लल्लाहु के नबी ने कहा कि आओ इस बात पर भी बयात करो कि वह नुस्ही लिकुल मुस्लिम, मैं जब तक जीऊंगा हर मुसलमान का खैर का बनकर जीऊंगा, मैं सबका भला चाहूंगा, मैं सबकी खैर खाही में जीऊंगा। और सुभान अल्लाह सहाबी ने बैत की और बात वही कि बात जो ईमान और इकरार में होती है वो बात अमल में होती है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला की जिंदगी में ये वाकया पेश आया, बाजार गए जानवर खरीदने के लिए, अपने लिए घोड़ा खरीदने गए, साथ में अपने गुलाम को लेकर गए। बाजार के एक दरवाजे पे खुद खड़े हो गए, दूसरे दरवाजे पे अपने नौकर को गुलाम को भेज दिया, कहा देखो कोई मुनासिब घोड़ा आता है बातचीत करके मेरे पास ले आना, इधर से कोई लेकर आता है बाजार में तो मैं ले लूंगा। अल्लाह का करना गुलाम को एक आदमी घोड़ा बेचने वाला मिल गया। गुलाम ने मोल तोल किया, बातचीत की, 300 दिरहम के अंदर बात तय हो गई कि 300 दिरहम के बदले में हम ये आपका घोड़ा खरीदेंगे। बातचीत होने के बाद गुलाम ने कहा कि मालिक उस तरफ है, चलो चलते हैं। हजरत जाबिर के पास आए, हजरत जाबिर के पास आए तो जैसे व्यापारियों का तरीका होता है उसको पता चला मालिक ये नहीं वो है, तो उस व्यापारी ने आगे बढ़कर कहा कि फुला आप देखो ये मेरा कितना अच्छा घोड़ा है और आपका ये नौकर कहता है 300 दिरहम ही देगा, क्या आपको भी लगता है कि ये 300 ही दिरहम का है? हम और आप होते तो क्या कहते? कहते ये गुलाम है इसको समझ नहीं, 250 को 300 में बात करके आया, यही तो हम कहते। ये हमारे मामलात की तस्वीर है, 250 का 300 में कर लिया, अगर उसने जबान नहीं दी होती मैं तो कभी 300 में खरीदने के लिए तैयार ना होता। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला ने कहा कि नहीं तुम्हारा घोड़ा तो और ज्यादा कीमती लगता है, तुम्हारा घोड़ा तो और ज्यादा कीमती लगता है। आगे बढ़कर हजरत जाबिर ने घोड़े को लिया, उस पर सवार हुए, एक चक्कर लगा कर आए, देखा कहा कि देखने में जितना दिखता है सवारी में और ज्यादा कीमती लगता है। मुअर्रिखीन ने लिखा, मुहद्दिसीन ने लिखा, तबरानी की रिवायत है, तबरानी की इस रिवायत में है कि जिस घोड़े की कीमत 300 दिरहम पे तय हो चुकी थी हजरत जाबिर ने 600 या 700 दिरहम देकर वो घोड़ा खरीदा। क्यों? गुलाम ने पूछा, वो बेचने वाला चला गया अपनी कीमत लेकर। गुलाम ने कहा जो 300 में आ रहा था उसको 600 और 700 देने की जरूरत क्या थी? हजरत जाबिर ने कहा कि अल्लाह के बंदे मैंने नबी के हाथ पे बयत की है कि जब भी मामला करूंगा दूसरों की भलाई करूंगा, जब उसका घोड़ा इतना कीमती है तो मैं कैसे 300 दिरहम में उसके घोड़े को लेकर अपने नाम कर लूंगा। यह मुसलमान, यह है इस्लाम, यह है मामलात, यह मेरे और आपके ईमान और अकीदे का असर जो हमारे किरदार में नजर आना चाहिए। मेरे भाइयों, सामने वाला नादान है, उसकी नादानी से फायदा मत उठाओ। ना समझ है, कम इल्म है, बेवकूफ है, आप अपनी चालाकी को कमाल ना समझो। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो कि अल्लाह ताला ने उसका काम तुम्हें करके नेकी कमाने का मौका दिया है। और तुम कितने नादान होगे जो मौका नेकी कमाने का है। अल्लाह के नबी ने कहा ना सदके की अलग अलग शक्लें अल्लाह के नबी ने गिनाई, उनमें से एक शक्ल अल्लाह के नबी ने कही अंतस्ना अली अखरक, जो आदमी फोड़ है, काम का सलीका नहीं है, आप उसका काम कर दें, जिसे काम करना नहीं आता आप उसे अपना काम करके दिखा दें, ये ऐसे नहीं ऐसे किया जाता है, सिखला दें, ये आपके का सदका है, आप नेकी कमा रहे हैं। हम और क्या, आप क्या करते हैं? हर चीज में अपना फायदा तलाश करते हैं, पैसा बनाते हैं, हम अपनी पहचान बनाते हैं, हम अपनी शान बनाते हैं, हम अपना मुकाम बनाते हैं, या फिर कोशिश ये करते हैं कि वही मामला अपने हाथ में लें जिस मामले में हमारा कोई दुनियावी फायदा होना चाहिए। कहां गई मुसलमान के साथ खैरखाही? वनुसे लिकुल मुस्लिम, हर मुसलमान के हम खैरखा बनेंगे, हर मुसलमान के हम खैरखा बनेंगे। भाइयों, हमारी और आपकी मामलात की दुनिया बहुत ज्यादा बिगाड़ का शिकार है, हमें सुधारने की जरूरत है। याद रखो मेरे भाइयों, मेरा और आपका किरदार है जो मेरे और आपका दर्जा अल्लाह ताला के पास बुलंद भी करता है और मेरी और आपकी हैसियत भी अल्लाह ताला के पास मुतय्यन करता है। मुझे ज्यादा कुछ नहीं कहना, मैंने तफसील में गए बगैर बस सिर्फ चंद बातें कही हैं, और इन सारी बातों के बाद एक अहम बात आज आपके सामने रखना चाहता हूं। भाइयों याद रखो, इस्लामी शरीयत हम और आपको ये बात बताती है कि हम इस मुल्क में रहते हैं, यहां गैर मुस्लिम भी रहते हैं, मुसलमान भी रहते हैं।
इस मुल्क के बाशिंदे होने के एतबार से यहां के गैर मुस्लिमों से ताल्लुकात, यहां के गैर मुस्लिमों से मुआमलात, बल्कि आगे बढ़कर उनके साथ हुस्न सुलूक करना, इस्लाम की दावत उनको पहुंचाना, यह हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन क्या यह गलत नहीं होगा कि हम अपना ईमान, अपने दीन, अपने अखलाक, अपने किरदार सामने वालों को देने के बजाय उनकी आदत व अतवार, उनके रस्म व रिवाज हम खुद अपना लें। मुआमलात का यह पहलू भी बड़ा अहम है कि हम देने वाले थे, उनको अखलाक सिखाने वाले, उनको पाकी सफाई सिखाने वाले, उनको मामलात की सफाई सिखाने वाले, आज ये सूरत हाल है कि उनके आदत व अतवार हम और आप अपनाने वाले बन गए। मैं खास तौर पे बताना चाहूंगा कि इस हमारी अपनी बस्ती के अंदर काफी दिनों से, तकरीबन 2-3 साल से एक बात बड़ी गहराई से मैं देख रहा हूं, वो ये कि दुनिया वालों की देखा देखी, और खास तौर पर जिन हमारे नौजवानों का सियासी पार्टियों से ताल्लुक है उनकी तरफ से यह बात खास तौर पर देखने में आई है कि वह अपना बर्थडे अपने गैर मुस्लिम दोस्तों के साथ सड़कों के किनारे खड़े होकर केक लेकर चेहरे पर मार के पता नहीं क्या क्या तमाशे करते नजर आते हैं। भाइयों, इस्लाम आपका यहां भी है, आप करना है सियासत कीजिए, सलीके से कीजिए, आपके किरदार से आपके साथियों को, आपके गैर मुस्लिमों को सबक मिलना चाहिए, आपके रंग में उसे रंगना चाहिए। यह कहां का तरीका है कि उसका रंग आपके ऊपर चढ़ जाए। अब तो सूरत हाल यह है कि वो जो सड़कों पे होता था अब घरों में भी होने लगा, और बात वही, किसको पता चलता है मैं कर रहा हूं, किसको पता चलता है, या दूसरे नंबर पे पता चल गया तो कोई मेरा क्या बिगाड़ सकता। यकीन रखो, दुनिया में अल्लाह ने आपको आजादी दी, कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, आप आजाद इंसान हैं, लेकिन आप इंसानों की पकड़ से आजाद हैं, अल्लाह की पकड़ से आजाद नहीं है। आप गुलाम हैं अल्लाह ताला के, अल्लाह की गुलामी करना सीखो। दुनिया वाले जाए जहां जाए, कोई नहीं पूछेगा, कोई नहीं बोलेगा, कोई नहीं बात करेगा, लेकिन अल्लाह ताला तो हिसाब करेगा, जर्रे जर्रे का तो हिसाब देना है। फमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, जर्रा बराबर भी, जर्रा बराबर, जर्रा समझते हैं, ये जो मामूली सा जर्रा, सबसे छोटा जर्रा, उतनी भी नेकी करोगे अल्लाह वो भी सामने लाके रखेगा। वमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, और जर्रा बराबर भी बुराई करोगे अल्लाह ताला वो लाकर तुम्हारे सामने खड़ा करेगा। आप क्यों नहीं सोचते कि ये आपके मेरे मामलात ये अल्लाह की बंदगी के दायरे में आते हैं। हमें इस्लामी शरीयत ने यह सिखाया कि हम दुनिया वालों को अखलाक देने वाले, किरदार देने वाले, मामलात की अच्छाई, मामलात की सफाई देने वाले, हम मिसाल बनने वाले। यह कहां का मामला है कि देने वाले लेने वाले बन जाएं, सिखाने वाले सीखने वाले बन जाएं, और दुनिया वालों को सुधारने वाले दूसरों का बिगाड़ अपनाने वाले बन जाएं, यह कहां के मामलात हैं। भाइयों, मिसालें अगर दी जाए, वाकियाती शवाहिद गिनाए जाए, दसियों हैं, बीसियों हैं, आप यकीन करें, लेकिन बात वहीं की वहीं रहती है कि एक बुनियादी बात अगर हम समझ जाएं कि वमन अहसनु कौलम मिम्मन दा इलल्लाह, उससे अच्छे किसकी बात हो सकती है जो अल्लाह ताला की तरफ बुलाए, वामिला सालिहा, नेक अमल करे, वकाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, अपने आप को कहे मैं मुसलमान हूं, मैं तुम्हारे साथ हूं लेकिन तुम्हारे बराबर का नहीं हूं, मैं तुम्हारे साथ चलता फिरता हूं, तिजारत करता हूं, तुम्हारे साथ सारे मामलात में शरीक रहता हूं, मेरी तनहा मामलात में कौम मिल्लत के मसा सब में तुम्हारे साथ हूं, लेकिन मैं मुसलमान। याद रखो मेरे भाइयों, अभी भी वक्त है, ऐसा नहीं है कि पूरी तरीके से मामलात बिगड़ के जा चुके हैं, नहीं, मामला असल में यह है कि बिगाड़ की तरफ जिस रफ्तार से हम बढ़ रहे हैं, अगर हमने अपने मामलात को आज नहीं सुधारा, कल हमारे बच्चे हमसे यह पूछ सकते हैं सिवाय बुनियादी बातों के, हम में और उनमें फर्क क्या है, हमारे बच्चे पूछेंगे, आप याद रखना यह बात, हमारे बच्चे कल पूछ सकते हैं। और यह बात भी याद रखो, इस वक्त इस मुल्क के अंदर जो हुकूमत है और उस हुकूमत के पीछे जो तंजीमें हैं, वो यही चाहती हैं कि मुसलमान अपनी पहचान मुसलमान के हिस्से से खत्म कर ले, मुसलमान एक मुसलमान के हिस्से से अपनी पहचान खत्म कर ले, कोई फर्क नहीं होना चाहिए मुसलमान और हिंदू में, तुम मुसलमान रहो लेकिन हिंदुओं के त्यौहार भी मनाओ, उनके साथ शरीक भी रहो, जो वो करते हैं वो तुम करो, तुम्हारे उनमें कोई फर्क नहीं होना चाहिए। आप कहते हैं हमें उनसे इख्तिलाफ है, वो हमारे दुश्मन है, फला है, तो इस्लाम कहता है कि जहां फर्क रखना चाहिए वहां फर्क बाकी रखो, तुम अपनी पहचान बाकी रखो, इस्लामी तालीमात बताओ, तुम मुशरिक हो मैं मुवाहिद हूं, तुम किसी नबी को नहीं मानते मैं मोहम्मद का पैरोकार हूं उम्मती हूं, तुम दीन के नाम पे किसी चीज को जानते नहीं मैं इस्लामी तालीमात को जानता हूं, तुम्हें सिखाने वाला कोई नहीं लेकिन हर पल कुरान और सुन्नत मुझे सिखलाते बतलाते, ये पैगाम लेकर अपनी जिंदगी में जियो। अगर ये हो गया ना,
जिस दिन हमारा किरदार इस्लामी तालीमात का नमूना बन गया, आप जहां रहेंगे आपकी शख्सियत, आपका वजूद एक दावत बन जाए, आप इस्लाम का पैगाम बन जाएंगे, आप इस्लामी तालीमात का पैगाम बन जाएंगे। मैं अपनी गुफ्तगु खत्म करने से पहले वो वाकिया फिर दोहराना चाहूंगा जो इससे पहले भी मैं दोहरा चुका हूं, बर्तानिया का एक वाकिया, इससे पहले भी मैं बता चुका हूं, आज फिर याद दिलाना चाहता हूं। बर्तानिया का वाकिया, मुसलमानों के खिलाफ बहुत प्रोपेगेंडा हो रहा है, बहुत उनके खिलाफ बदनामी हो रही, तो वहां के मुसलमानों ने यह तय किया कि एक एग्जीबिशन लगाया जाए जिसमें इस्लाम की सही तालीमात लोगों को बताई जाए ताकि लोगों की गलत फहमियां दूर हो सके। लगाया गया एग्जीबिशन, लोग आए देखे और देखने के बाद लोग खुश हुए, बहुत ज्यादा लोग। एक अंग्रेज भी, जो लोग आए सारे अंग्रेजी आने वालों में से, एक अंग्रेज ने वो जो अपने तासुरात लिखने वाली बुक होती है आखिर में, उसमें उसने एक बात लिखी, उसने कहा कि एग्जीबिशन देखकर मुझे बहुत खुशी हुई और मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई कि इस्लाम बड़ा अच्छा दीन है, इस्लाम बड़ा अच्छा दीन है, लेकिन इसके बावजूद भी मैं ये दीन कबूल नहीं करना चाहता। उसने लिखा कि इस्लाम बड़ा अच्छा दीन है लेकिन मैं ये दीन कबूल करना नहीं चाहता। लोगों ने बाद में जब पढ़ा, देखा, ताज्जुब किया, उस आदमी से राबिता करके पूछा, क्या बात है, जब इस्लाम को सबसे अच्छा मानते हो तो फिर इस इस्लाम को कबूल क्यों नहीं करते हो। उस आदमी ने जो बात कही वो आज मेरे और आपके लिए पैगाम है मेरे भाइयों। उसने कहा, बस बात यह है, मैं ये देखता हूं इतना अच्छा इस्लाम अगर खुद मुसलमानों को न बदल सका तो मुझे क्या बदल पाएगा। याद रखो मेरे भाइयों, दुनिया वाले सिर्फ कुरान और सुन्नत की तालीमात सुनना नहीं चाहते, वो सिर्फ तालीमात सुनना नहीं चाहते, वो मेरे और आपके किरदार को देखना चाहते हैं। आप मुसलमानों की बात गैर मुस्लिमों के सामने इस्लाम की बात करें या मुसलमानों के दरमियान किताब और सुन्नत की तालीमात की बात करें, हमें अपना नमूना पेश करना पड़ेगा, हमें बदलना पड़ेगा अपने आप को। अगर हम नहीं बदल सके तो फिर यूं समझिए कि हम वो लोग हैं जो गफलत की नींद सो रहे हैं, उन्हें पता भी नहीं है कि कितने बड़े घाटे से वो दो चार हो रहे हैं। मैं अपनी बात को मुख्तसर करके खत्म करता हूं, अल्लाह से ये दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी भाइयों को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने वाला मुसलमान बना दे। अल्लाह ताला मेरे और आपके ईमान और अकीदे को हमारे हर मामले में अल्लाह ताला दाखिल फरमा दे। अल्लाह ताला हमारे मामलात को सुधार दे, हमारे मामूलात को सुधार दे, हमारे अखलाक को संवार दे। अल्लाह ताला मुझको और आपको कहने से ज्यादा अमल करने मुसलमान बनाए। अल्लाह ताला सच्ची तौबा नसीब फरमाए, मामलात की इस्लाह नसीब फरमाए। अल्लाह ताला सबका खैर खा बनकर जीने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।